आप सबको स्वागत है मेरे चैनल में। ये आप देख रहे हैं IFB फ्रंट लोडिंग का डोर स्विच है। इसको हम डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। इसमें लिखा हुआ है CNL। इसको हमको डायरेक्ट चेक करना है खराब है या सही है। इसमें 3 पिन दिए गए हैं। 3 पिन से कहाँ पर क्या लगाना है। यहाँ पर लिखा है L मतलब लाइव, N मतलब न्यूट्रल, C मतलब डोर स्विच से कनेक्ट होने के बाद सप्लाई आगे फॉरवर्ड होता है। आपको दिखाते हैं किस तरह से करना है। एक मेन स्क्रूड्राइवर लेना है आपको। आपको N और L में लगाना है, C में नहीं लगाना है। अब इसको हम प्लग को कनेक्ट करेंगे। अगर सही है डोर स्विच तो लॉक होगा, नहीं तो नहीं होगा। सावधानी से काम करना है। यहाँ पर देख सकते हैं ये लॉक है। जैसे ही 230 वोल्ट इसको मिलता है तो ये लॉक हो जाता है। इसको हमने 230 वोल्ट दिया है। ये डोर स्विच खराब है तो बहुत आसान है चेक करने का डोर स्विच को सही या खराब है। देख सकते हैं जब भी डोर स्विच को 230 वोल्टेज मिलता है तो लॉक होता है। डोर स्विच लॉक नहीं हो रहा है, ये खराब हो चुका है डोर स्विच। बहुत ध्यानपूर्वक काम करना, शॉर्ट सर्किट ना हो जाए। ये डोर स्विच खराब है IFB का फ्रंट लोडिंग मशीन का। तो आप भी चेक कर सकते हैं आपका डोर स्विच खराब है या सही है। तो ये एक अपने पास एक ऑप्शन है चेक करने का, जो है बहुत जन जो मैकेनिक है उनको समझ में आएगा। जो मैकेनिक नहीं है उनके लिए ये वीडियो बहुत फ़ायदेमंद है डोर स्विच चेक करने के लिए। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, तब मुझे मालूम पड़ेगा बहुत जन को मेरे वीडियो लाइक अच्छे लग रहे हैं करके। कमेंट्स में लिखिए ताकि मुझे मालूम पड़ेगा कितने जन मेरे वीडियो देख रहे हैं, सीख रहे हैं, समझ रहे हैं। मैं सारे वीडियोस को फुल लेंथ में बनाने वाला हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। गॉड ब्लेस यू।